तो गाइस चलो देखते हैं आज पूरे दिन में क्या खाती हूँ। आई नो कि व्हाट आई ईट इन अ डे का चैलेंज बहुत पुराना हो चुका है, बट गाइस फिर मैं आज करूंगी। गाइस सबसे पहले मॉर्निंग मैंने खाया था ऑरेंज, तो गाइस उसके कुछ घंटे बाद मैंने पी थी चाय और खाई थी बिस्किट। उसके बाद गाइस मैं नहा धो के हो चुकी थी रेडी, क्योंकि मैं जा रही थी मार्केट। तो चलो गाइस चलते हैं। तो गाइस मैं मार्केट पहुंच चुकी। तो गाइस लंच में मैंने खाई थी पानी पूरी और खाई थी दही पूरी। तो गाइस पानी पूरी से ज्यादा मुझे दही पूरी अच्छी लगी थी। उसके बाद गाइस मैं ऑटो में बैठ के आ चुकी थी अपने घर। तो गाइस इवनिंग में खाने के लिए मैं लेके आई थी अपने लिए समोसा चाट। तो गाइस मैंने खाई थी समोसा चाट। तो गाइस उसके बाद रात को मैंने डिनर में खाई थी मैंने आलू की सब्जी और तंदूरी रोटी। तो बाय गाइस, थैंक्स फॉर वॉचिंग। वीडियो अच्छा लगा वीडियो को लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब कर दें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।